رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اما بعد ان احسن الكلام كلام الله واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله الضلاله في النار اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذا تتلى عليه اياتنا ولا مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم صدق الله العظيم حمد و سلام تعریف کبریائی حمد اور بڑائی اللہ رب العالمین کی ذات کے لیے ہیں درود و سلام امام کائنات امام المرسلین شفیع المدلمین رحمت للعالمین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر حضرات محترم اللہ رب العالمین نے روح زمین پر انسانوں کو پھیلایا اور انہیں مختلف گروہوں میں ملکی اعتبار سے علاقائی اعتبار سے ان کی پہچان کے لیے تقسیم کیا ہے اور اس چیز کا بنیادی مقصد یہ ہے لتعارفوا تاکہ تم ایک دوسرے کی پہچان کر سکو ایک دوسرے کا تعارف حاصل کر سکو اس باہمی ملاب کا یہی مقصد ہے لیکن حالات کی نظر ہوتے ہوئے بسا اوقات انسان اپنے خاندان میں اپنی برادری میں اپنے علاقے اور محلے میں اللہ رب العالمین کی دی گئی عنایات اور اس کے فضل اور دیے گئے کمال کی وجہ سے بسا اوقات ایسے فکر کا ایسی سوچ کا شکار ہو جاتا ہے کہ شاید یہ جو عزت اور شرف ملا ہے یہ جو زندگی میں کمال حاصل ہوا ہے یہ جو میرا سٹیٹس بلند ہوا ہے یا لوگ میری قدر کرنے لگ گئے ہیں شاید اس میں صرف میرا ہی کمال ہے میری ہی استعداد تھی میرے اندر ہی سارا کچھ تھا جب یہ چیز آتی ہے تو انسان تکبر اور خود پسندی کا شکار ہوتا ہے اور جب خود پسندی کا شکار ہوتا ہے اس خود پسندی کی وجہ سے وہ اللہ رب العالمین کی رحمت کا ناشکرہ بن جاتا ہے اس اللہ رب العالمین کی عنایات اس کے فضل اور اس کی عطا کا انکاری بنتا نظر آتا ہے اور پھر اس کا لازمی نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ جب وہ اللہ کی نعمت کا ناشکرہ اور ناقدرہ انسان بنتا ہے تو پھر یہ ناشکری ناقدری یہ اس کو اپنی خود پسندی میں ڈھال کر اس کو ایسا گمراہ کرتی ہے کہ وہ دائمی جہنم کا مستحق بن جاتا ہے چاہیے تو یہ تھا کہ جس خالق و مالک نے اس کو اپنے فضل اور کمال سے نوازا ہے جس مالک نے اس کو دنیا کی عنایات سے نوازا ہے وہ اس کا شکر گزار بندہ بنتا لیکن خود پسندی کا شکار ہوا اس خود پسندی کو لغوی اعتبار سے العجب والعجب بالنفس کہ اپنے ہی اعتبار سے اپنے آپ کو بندہ اچھا لگے اپنی تعریف میں لگا رہے اور جو کچھ اپنی صفات ہیں اسی کا ہی وہ بیان کرتا نظر آئے اللہ کا قدردان بندہ نہ بنے
और फिर मेरे भाइयों, मुआशरती धारे में रहते हुए वैसी ज़िंदगी गुजारता है कि वो अपने आप को बड़ा समझता है, लोगों से ताल्लुक़ काट लेता है और ऐसी ज़िंदगी का वो हिस्सा गुजारता है जिसमें वो अपने बराबर का किसी को नहीं समझता। अलग, तने तनहा अपना लाइफस्टाइल, अपनी ज़िंदगी का मायार वो कुछ ऐसा समझने लग जाता है कि वो दुनिया में हर मिलने वाले शख्स को अपने से कमतर और अपने आप को सबसे बरतर समझता है। और फिर मेरे भाइयों, देखिए, जब ये चीज़ पैदा होती है, खुद पसंदी आती है, तकब्बुर आता है, एहसास बरतरी होता है, और ये एहसास बरतरी इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन की नेमत का नशुकरा बनाएगा। सवाल ये है कि इंसान के अंदर ये खुद पसंदी क्यों पैदा होती है? उसके सबसे बड़ी बात ये है कि इंसान अपने आप को बड़ा समझता है, दूसरों को अपने से छोटा समझता है, रुतबे के एतबार से, मर्तबे के एतबार से, स्टेटस के एतबार से, अपनी ज़िंदगी के लाइफस्टाइल के एतबार से, अपने ख़ानदान के एतबार से, अपनी बरादरी के एतबार से, अपने ख़ानदानी और इलाकाई बैकग्राउंड के एतबार से, और अल्लाह की दी गई नेमतों की बिना पर अगर अल्लाह अच्छी गाड़ियाँ दे दें इस एतबार से, अल्लाह अच्छी ज़मीन का मालिक बना दें, अच्छे मकान और अच्छी कोठी और बंगले का मालिक बना दें इस एतबार से इंसान बड़ा समझने लग जाता है, तो लाजमी बात है जब अपने आप को बड़ा समझता है तो फिर अकड़ आती है, खुद पसंदी आती है, तकब्बुर आता है। इसका तोड़ करने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह बनी इसराइल की 37 नंबर आयत में फरमाया है, वला तमशी फिल अर्ज़ मरहा इन्नक लन तखरिक़ल अर्ज़ व लन तबलुग़ल जिबाल तूला। अरे इंसान, तू ज़मीन पे चलता है, अकड़ के चलता है, अपने आप को बरतर समझता है, ला तमशी फिल अर्दी मरहा, ज़मीन पे अकड़ कर मत चल, इन्नक लन तखरिक़ल अर्ज़, तेरे रोब की वजह से तू अगर अपने आप को इतना बड़ा समझता है कि मेरा रोब डल जाएगा, याद रखना लन तखरिक़ल अर्ज़, तू ज़मीन को हरगिज़ नहीं फाड़ सकेगा। वलन तबलुगल जिबाल तूला, अगर तू अपने आप को इतना बड़ा कदावर समझता है, याद रखना लन तबलुगल जिबाल तूला, तुझसे पहाड़ बहुत बुलंद है, तू उनकी बुलंदी तक नहीं पहुंच सकता। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान को समझाया है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ने बहकी की 7817 नंबर हदीस है, सैयदना अब्दुल्लाह इब्न उमर रदियल्लाहु तआला अन्हुमा बयान करते हैं, रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ने फरमाया, मा मिन रजुलिन यतअअज़्ज़ुमु फी नफ्सिही, कोई भी बंदा जब अपने अंदर अपने आप को बड़ा समझना शुरू कर देता है और फिर वख्ताला फी मशीही, चाल में तकब्बुर आ जाता है, हाथ मार मार के चलता है, बाजू अकड़ा के चलता है, और इस तरह चलता है जिस तरह एक रेसलर अपने अखाड़े में आते हुए अकड़कर अपनी तनोमंदी दिखाना चाहता है, तो जब इंसान ऐसे चलता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ने फरमाया, इल्ला लकियल्लाह व हुवा अलैहि गदबान, जब ये बंदा अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास पहुँचेगा, अल्लाह इस पे सख्त गुस्से का इजहार करेंगे, ये दुनिया में अकड़ के क्यों चलता था। जिस मालिक ने ये जिस्म बनाया है, ये जिस्म आजजी का तलबगार है, मा खलक़तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून, ये जो तख्लीक का मकसद इबादत है, ये इबादत आजजी सिखाती है, ये इनके सारी सिखाती है। इबादत इंसान को बड़ा नहीं होने देती, अल्लाह का फर्मा बरदार बंदा बना के रखती है।
बंदे के अंदर ये एहसास रहता है, अल्लाह तू मेरा खालिक है, मैं तेरी मखलूक हूँ। और फिर मेरे भाइयों, दूसरी बात ये है कि जब बंदा तकब्बुर क्यों आता है, इंसान के बसा औकात उसको अच्छा ओहदा मिल जाता है, दुनिया में उसकी कदरदानी है, इख्तियार बढ़ जाता है, वो ओहदा प्राइवेटली इदारे का भी हो सकता है, वो किसी सरकारी इदारे का भी हो सकता है, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको किसी मखसूस इलाके की हुक्मरानी भी अता कर सकते हैं। ये सारी दुनिया में हमारे पास मिसालें मौजूद हैं। एक छोटी सी हुक्मरानी से लेकर रियासत की सरबराही तक सारे हुक्मरान इंसान ही हुआ करते हैं, लेकिन जब किसी बंदे का इनके साथ ताल्लुक बन जाता है तो बंदा खुद ही अपने आप को बड़ा बड़ा समझना शुरू कर देता है कि मेरा जी फलां से ताल्लुक़ कायम है, मेरा फलां से बड़े अच्छे मरासिम हैं, और उस मरासिम का नुकसान ये होता है कि फिर वो जायज़ नाजायज़ का एतबार नहीं करता, अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए इस खुद पसंदी का शिकार होता है कि जो मैं करता हूँ यही कानून होता है, कानून और शरीयत की मेरे आगे कोई हैसियत नहीं है। मेरे मोहतरम भाइयों, हालांकि याद रखना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन वो ज़ात है कि अगर ऐ इंसान तेरी कुर्बत किसी के साथ बढ़ी है, किसी बादशाह के साथ बढ़ गई, किसी साहिब इख्तदार के साथ बढ़ गई, तो याद रखना वो मालिक ही है जिसने उसको बादशाही अनायत की है, वो छीन भी सकता है। قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَن تَشَاءُ وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بيدك الخير إنك على كل شيء قدير। वो खालिक व मालिक, वो इस काबिल है, उसकी अजमत इतनी बड़ी है, ऐ अल्लाह तू ही बादशाहत देता है जिसको चाहता है, तू जिसको चाहता है बादशाहत से उठाकर उसको नीचे बिठा देता है, जिसको चाहे दे देता है, जिसको चाहता है छीन लेता है। बियदिकल खैर, सारी खैर और भलाई और इख्तियार अल्लाह तेरे पास से। ये एहसास काश किसी इंसान में आ जाए, वो खुद पसंदी बड़ाई और तकब्बुर से उतर कर वो यकीनी बात है उसको एहसास होगा कि मेरा खालिक व मालिक ही है जो इन सारी चीज़ों पे कादिर है, वो नीचे उतर आएगा, उसके अंदर खुद पसंदी ख़त्म होगी। लेकिन बदकिस्मत ये है कि दुनिया की रानाइयों में आकर, दुनिया की रंगीनियों में बसकर इंसान के ऊपर दुनियादारी इतनी हावी होती है कि वो शरीयत की इन तालीमात को भूल जाता है। मेरे मोहतरम भाइयों, सैयदना अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, सही मुस्लिम की 3001 नंबर हदीस है, रिसालत मआफ़ सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ने एक शख्स को सुना, समी अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम रजुलन युथनी अला रजुलिन वयुतरीहि फिल मदहा, एक आदमी की इतनी तारीफ़ कर रहा था, एक शख्स इतनी तारीफ़ उसकी मदा सराई कर रहा था, उसकी अप्रिसिएशन कर रहा था। फ़क़ौल, रिसालत मआफ़ सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम मुखातब हुए, आपने फरमाया, लक़द अहलकतुम औ क़त्अतुम ज़हर अर्रजुल, तूने उस शख्स की पीठ काट दी है जितनी तूने उसके सामने तारीफ करके उसके कलाबे मिला दिए हैं। ये बदकिस्मती है कि आज कोई शख्स किसी से मफाद हासिल करना चाहता है, उसकी इतनी तारीफ करता है, उसको इतना, उसको पंजाबी ज़ुबान में कहते हैं उसको फुला इतना देता है, उसको इतना भर देता है कि आप तो जी, आपके पास इख्तियार ही बहुत है, आपके पास तो इख्तदार ही बहुत है, आप जैसा तो मैंने सही बंदा ही कोई नहीं देखा, आप जैसा तो अच्छा मैंने बंदा ही कोई नहीं देखा, वो इतनी तारीफ़ों में फूलता फूलता वो ऐसे नाजायज़ काम कर बैठता है कि उसको एहतियात ही नहीं रहती, ये जहन में सोच ही नहीं रहती
कि जिस खालिक व मालिक ने मुझे पैदा किया है उसने इसकी हदूद भी मुतय्यन की है। हज़रात दी वक़ार, ये बसा औक़ात ये ख़ुद पसंदी, ये बड़ाई आना, ये तकब्बुर का एहसास आना, ये बसा औक़ात ज़ाहरी खूबसूरती से भी हो जाता है, ये दिए गए माल और वसाइल के बिना पे भी हो सकता है। क़ारून को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ख़जाने की दौलत से नवाजा, वो कहने लगा इन्नमा उतीतुहु अला इल्मिन इंदी, ये मुझे किसी रब की वजह से, किसी खालिक की वजह से नहीं मिला, इन्नमा उतीतुहु अला इल्मिन इंदी, मेरे पास जितना इल्म था, जितनी मेरी सोच फिक्र और दानिश काम करती है, ये सारा माल उस वजह से मिला है। मेरे मुहतरम भाइयों, दुनिया में अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन इंसान को साहिब माल बनाते हैं तो उस माल का हिस्सा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शरीयत में फ़र्ज़ किया है ज़कात की सूरत में, और नवाफिल सदक़ात की सूरत में भी हमारे लिए कुछ चीज़ें बयान की हैं, ताकि बंदे को ये एहसास रहे कि मेरा माल जिन हकदारों के पास जाना है वो खालिक जो इस काबिल है कि उसने मुझे माल देने वाला बनाया है, ये एहसास दिल में रहे कि मेरा मालिक मुझे इस तरह का भी बना सकता है जो माल आज लेने वाले हैं। इसी एहसास के तहत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया था अलियदुल उलिया खैरुम मिन अलियदिस सुफला, कि ऊपर वाला हाथ जो है वो नीचे वाले हाथ से बेहतर है। जिस खालिक ने आज आपको देने वाला बनाया है उसकी कदरदानी करते रहिए, अपने माल और दौलत और इख्तियार में इतना मत मगन हो जाना कि तुम रब्बुल आलमीन की कदर को ही भूल जाओ, वो मालिक जो आपको इस काबिल बना सकता है वो नीचे भी ला सकता है। ये एहसास हमेशा अपने दिल में मेरे भाइयों रखना चाहिए। मेरे मोहतरम भाइयों, बसा औकात ये तकब्बुर जो है, ये ख़ुद पसंदी, ये औलाद की सूरत में भी आ सकती है। कुरान करीम इसीलिए कहता है इन्नमा अम्वालुकुम व औलादुकुम फितना, ये माल और औलाद फितने का बाइस भी बनते हैं, आजमाइश का बाइस भी बनते हैं। आपके बहन भाई मौजूद हैं, अल्लाह ताला ने आपको बेटों की फौज दी है, आपके किसी भाई बहन को अल्लाह ने औलाद नहीं दी, आप उस पर इतराते फिरें कि देखें मेरे पास इतने बेटे हैं, मैं आपसे निमट लूँगा, मैं आपको ये कर दूंगा, अपनी ताकत का अपना रोब डालते फिरें उस पर, वो खालिक व मालिक, वो इस काबिल है, इतनी कुदरत रखता है वो खालिक। इंसान को ये एहसास ये दिल में रखना चाहिए कि जिस खालिक व मालिक ने अगर तेरे भाई और बहन को औलाद के बग़ैर रखा है या उसको बेटों की दौलत से नहीं नवाजा, याद रखिए जिस मालिक ने उसको ऐसा बनाया है यखलुकु मा यशा यह बोली मैं यशा वो इना था, वो खालिक व मालिक इतनी कुदरत वाला है जिसको चाहता है वो बेटियाँ अता कर देता है, वह यह बोली मैं यशा उजुकूर जिसको चाहता है बेटे दे देता है, ओ युज़्ज़वी जो हम ज़ुकरान व इना था, वो खालिक की मर्ज़ी है जिसको चाहता है बेटे भी दे देता है बेटियाँ भी देता है, वह जालू मैं यशा उकीमा जिसको चाहता है कुछ भी नहीं देता, ये खालिक की कुदरत के रंग में। इसलिए भाइयों, औलाद के मामले में भी बंदे को कभी इस गलत फहमी का शिकार नहीं होना चाहिए। मेरे मोहतरम भाइयों, जब इंसान ख़ुद पसंदी का शिकार होता है तो ये ख़ुद पसंदी इंसान को कहाँ कहाँ पे लेके आती है। ये ख़ुद पसंदी बसा औकात वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात पे भी इंसान ख़ुद पसंदी में आ जाता है। फिरौन ने अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारे में सरकशी की, उसने रब को नहीं माना, उसने रब्बुल आलमीन की वहदानियत को तस्लीम नहीं किया। कुरान कहता है इला फिरऔन व मलाइहि फस्तकबरू व कानू कौमन आलीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फिरौन की तरफ हज़रत मूसा को भेजा, उसके सरदारों की तरफ, सरकश लोग थे, वो कहने लगे अनुमिनु लिबशरैन मिस्लिना व कौमुहुमा लना आबिदून। इख्तियार ने, इख्तदार ने इतना पागल करके रख दिया, खुद पसंदी का इतना शिकार हुए,
अनुमिनु लि बशरैनि मिस्लिना, ये मूसा और हारून की वजह से हम ईमान लेके आए, इनकी सारी कौम तो हमारी ग़ुलाम है, हम क्यों इनकी इबादत इनके रब पे ईमान लेके आए। ये मेरे मोहतरम भाइयों, ये तकब्बुर इंसान को इस तरफ लेके आता है। लेकिन फकज़्ज़बूहुमा फकानू मिनल मुहलकीन, जुटलाया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तबाह बर्बाद करके रख दिया। मेरे मोहतरम भाइयों, ये तकब्बुर की दूसरी किस्म ये है कि इंसान जब तकब्बुर में आता है, खुद पसंदी का शिकार होता है, तो क्या करता है, बसा औकात रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की रिसालत के मामले में भी खुद पसंदी का शिकार होता है। और ये खुद पसंदी ये कुफार में तो थी ही थी, ये बदकिस्मती से मुसलमानों में जो मुनाफिकों का अब्दुल्ला बिन उबई की सूरत में और उसके पैरोकारों की सूरत में गुरो पैदा हुआ, उनमें इतना तकब्बुर और खुद पसंदी आ गई, उन्होंने नौज़ुबिल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की जात को नौज़ुबिल्लाह जलील तरीन शख्स कह दिया। يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون। الله رب العالمين ने ये बात कही कि ये खुद पसंदी का शिकार होकर तकब्बुर में आकर अपने आप को बड़ा समझते हैं। याद रखना, ये इज्जत वाले लोग नहीं हैं, ये रिस्पेक्टफुल और रिस्पेक्टेबल नहीं हैं। वलिल्लाहिल इज्जतु वल रसूलिही, अगर इज्जत है, बड़ाई है, मुकाम है, स्टेटस है, अजमत है, तो सबसे बड़ा ऊंचा मुकाम और अजमत का निशान अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात है। अल्लाह रब्बुल आलमीन के बाद वले रसूल ही, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के रसूल जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की ज़ात है, और आपके बाद आपके मुखलिस पैरोकार हैं हज़रात सहाबा किराम की सूरत में। वलाकिन्नल मुनाफिकीन ला यालमून, मुनाफिकों को इस बात का क्या इल्म है। लेकिन मेरे भाइयों, बसा औकात बंदा इस तकब्बुर में आकर अल्लाह के बंदों के सामने तकब्बुर करता है, ये तीसरी किस्म है। पहली अल्लाह की तौहीद में, दूसरी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत में, और तकब्बुर की तीसरी किस्म कि इंसान अपने अजीज़ों दोस्तों उनके बारे में खुद पसंदी का शिकार होकर अपने आप को बड़ा समझता है, और फिर क्या करता है, इतना बड़ा समझता है कि उनको तज़हीक का निशाना बनाता है। कुरान कहता है सूरह हुजुरात में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यस्खर क़ौमुन मिन क़ौमिन असा अन यकूनू खैरन मिनहुम वला الاسم الفسوق بعد الايمان ومن لم يتب فاولئك هم الظالمون। اے ایمان والو, کبھی اپنے اندر خود پسندی کا شکار ہو کر کسی قوم سے مذاق نہ کیا کرو। मुमकिन है तुम जिससे मजाक करके अपने आप को बड़ा समझ रहे हो, तुम खुद पसंदी का शिकार हो, वो लोग आपसे बेहतर हो जिनसे तुम मजाक कर रहे हो, जिनको कम समझ के कर रहे हो, अपने से कमतर समझ कर। वला निसाउम मिन निसाइन, और आपने कुरान में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया बिलखसूस औरतें औरतों के साथ भी ये सलूक ना करें,
मुमकिन है जिन औरतों से आप कर रहे हो वो औरतें भी आपसे बेहतर हों। हज़रात देखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, अरबउन फी उम्मती मिन उमूरिल जाहिलिया, मेरी उम्मत में चार खसलतें ऐसी होंगी, मिन उमूरिल जाहिलिया, जो जाहिलियत का हिस्सा होंगी, ला यतरुकूनहुन, मेरी उम्मत के लोग इसको छोड़ेंगे नहीं, छोड़ना चाहिए लेकिन जहालत इनके ऊपर इतनी गालिब आएगी ये इसको छोड़ेंगे नहीं। पहली बात, अल फख्र बिल अहसाब, अपने हसब नसब पे फख्र करना, हम तो चौधरी होते हैं, आपकी कौन सी बात है, आप तो हमारे कमी लोग होते हैं। अगर ये कमियों की बिना पर या चौधरियों की बिना पे फैसला होता तो अबू जहल कभी भी रोगेदा ना जाता। अगर ये पैसे की बिना पे, वसाइल और दुनियावी इख्तियार की बिना पे फैसले होते तो बिलाल की आवाज़ कभी भी जन्नत में ना सुना करती। अगर इस बिना पे फैसले होते तो हारिसा बिन नुमान के कुरान पढ़ने की आवाज़ मेराज के मौके पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जन्नत में कभी ना सुनती। ये लोग तो वसाइल के एतबार से इंतहाई कम लोग थे, कुछ नहीं था इनके पास, लेकिन इखलास की दौलत से मालामाल थे। इसलिए मेरे भाइयों, ये खुद पसंदी का शिकार, ये दुनिया में बंदा इसी बिना पे ही होता है। और मेरे भाई, अगली बात देखिए, इसकी सूरत क्या है, बंदा बसा औकात हक की बात को ठुकरा देता है। और सही मुस्लिम की हदीस है 91 नंबर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल किब्र बतरुल हक व गमतुन नास, तकब्बुर की आलामत यह है, खुद पसंदी की आलामत यह है कि आपके सामने बंदा कोई कुरान की आयत दिखाता है, हदीस मुस्तफ़ा दिखाता है सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, आप फौरी तौर पे हक को ठुकरा देते हैं, इससे बड़ा तकब्बुर क्या होगा। हक की बात को ठुकरा देना और वगमतुन्नास, लोगों को हकीर समझना, क्या तकब्बुर की बड़ी अलामत है। आप किसी को कहते हैं, मैंने एक दिन हदीस बयान की थी सही मुस्लिम की, हक की बात को ठुकराया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के पास एक शख्स था, वह कान याकुलु बियदिही, अपने बाएं हाथ से वो खा रहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल बियमीनिही, दायां से खाओ। उसका हाथ दायां ठीक था, उसने तकब्बुर की बिना पे कहा, ला अस्ततियु, मेरे अंदर ताकत नहीं है। आपने फरमाया, लस्तत, तो सारी ज़िंदगी इस्तेतात रखे भी ना। रावी बयान करते हैं, सारी ज़िंदगी उसका हाथ फिर यहाँ से ऊपर नहीं उठ सका, शल होके रह गया। ये है तकब्बुर, और ख़ुद पसंदी में जब इंसान घिरता है तो इन चीज़ों का शिकार होता है। मेरे मोहतरम भाइयों, सही हज़रत लुकमान अलैहिस्सलाम के हवाले से कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान किया है कि अपने बेटे को नसीहत कर रहे हैं कि तकब्बुर की सूरत ये भी होती है, आप बड़ी बड़ी बातें करें, रुखसार फुला फुला के बातें करें, इतनी बड़ी बातें करें पता लगे अब नौ दौलते शख्स हैं, आपके पास पैसा नया नया आया है। वला तुसाइर खद्दक लिन्नास वला तमशी फिल अर्द मराहा इन्नल्लाहा ला युहिब्बु कुल्ल मुख्तालिन صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير ولا تصعر خدك للناس, बड़ी बड़ी बातें करना, शेही बघेरना मत कीजिए। अगर हजरत लुकमान की इस नसीहत को अल्लाह कुरान का हिस्सा बना सकते हैं, आज का बाप या आज की माँ अपने बच्चे की तरबियत क्यों नहीं करती कि बेटा अगर घर में इतनी गाड़ियाँ मौजूद हैं, इतने वसाइल मौजूद हैं, ये सब अल्लाह का दिया हुआ है, मत कहिए, मत तेरे अंदर ये सोच आए कि अगर हमारा बाप मेहनत ना करता हमारे पास कुछ नहीं होना था। मेरे रब की तौफीक थी तो आपके बाप ने मेहनत की, अगर रब की तौफीक और फजल ना होता तो आपका बाप क्या दादा भी इस काबिल ना होता कि आप एक रुपया भी ला सकते।
ये सारा कुछ उसकी तौफीक के साथ होता है। बड़ी बड़ी बातें करना, घर में एक गाड़ी खड़ी है ऐसे ही बंदा बंदों में बैठा, ना फ़ोन पे कोई दूसरी तरफ है, ऐसे ही फ़ोन कान को लगाकर लोगों को इम्प्रेस करने के लिए, वो जी हमारे पास इतनी गाड़ियां हैं, हमने वो फलानी बुक करा दी है, वो फलानी सब्ज़ी लेने गई है, बड़ी बड़ी बातें करना। मार्केट में खड़ा लोगों को इम्प्रेस कर रहा है, वो फलानी दुकानें हमारे दादा अबू ने ख़रीदी थी, वो हमारे हमने बच्चों के नाम करा दी हैं, या ये कर लेंगे वो कर लेंगे, बड़ी बड़ी बातें करके लोगों को इम्प्रेस करने की कोशिश करना। झूठ बोलना, ला तुसाइर खुदका लिन्नास, मत कीजिए ऐसे। वला तमशी फिल अर्दी मरहा, ज़मीन पे अकड़ कर मत चलिए। जब पैसा आता है तो दुनिया में बिगड़ी नस्लों के अमीर लोगों के नौ दौलते 600-600 सीसी मोटरसाइकिल लेके फिर रोडों पे भगाते हैं, पता लगे हमारे पास पैसा है। कुरान इसीलिए कहता है ला तमशी फिल अर्दी मरहा, ये सिर्फ दो टांगों के साथ चलना नहीं है, ऐसी गाड़ियाँ लेके फिर उनको वन व्हीलिंग करना और ऐसी घुमाऊ लोगों में जाके ऐसे करना ताकि पता लगे आपके पास बड़े पैसे हैं जनाब, आपके पास बड़े वसाइल हैं। वो आजजी और इनके सारी जो होनी चाहिए उसकी बिना पे इंसान में तकब्बुर और ख़ुद पसंदी आती है, अल्लाह का शुक्र निकल जाता है। इसीलिए कहा वक्सिद फी मशीक, अपनी चाल में म्याना रवि इख्तियार करें, चलने में भी, गाड़ी चलाने में भी, ड्राइविंग करने में भी, हर लिहाज से म्याना रवि इख्तियार करें। वगदूद मिन सऊतिक, आवाज़ को पस्त रखें, आपका ऊंचा बोलना भी अल्लाह को पसंद नहीं है। इन्ना अनकर अल अस्वात अल सऊतुल हमीर, ऊंचा बोलेंगे अल्लाह रब्बुल आलमीन के हाँ आपकी आवाज़ की मुशाबहत गधे की आवाज़ की मुशाबहत है। हम क्या समझते हैं बड़ी बड़ी बातें करके हम लोगों को तो मुतासर कर लेंगे, अल्लाह के यहाँ कौन सा मुकाम हमारा रहेगा। हजरात देखिए, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने तो रोंगटे खड़े कर देने वाली बात कही। इंसान में जब खुद पसंदी आती है, बंदा आईने के आगे खड़ा होके कहता है ना, हैं मैं कैसा प्यारा लग रहा हूँ, कितना खूबसूरत लग रहा हूँ, आज तो मैं इतने लोगों को इम्प्रेस कर दूंगा। सही बुखारी की 5789 नंबर हदीस है, सहाबी बयान करते हैं, बैनमा रजुलुन यमशी फी हुल्लतिन, एक शख्स एक बड़ा खूबसूरत हुल्ला उसने पहना हुआ था, तुअजिबुहु नफ्सुहु मुरज्जिलुन जुम्मतहु, अपने आप को बड़ा अच्छा लग रहा था, बड़ी अपनी तारीफ, खुद मैं बड़ा प्यारा लग रहा हूँ, बड़ा नफीस लग रहा हूँ, बड़ी उसने कंगी शंगी की, बड़े स्पाइक्स वगैरह बनाए होंगे, बड़े अच्छे किस्म के बाल बनाए होंगे, मुरज्जिलुन जुम्मतहु। हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, खुद पसंदी आई, तकब्बुर आया, इज़ खसफ़ अल्लाहु बिही फहुवा यतजलजलु इला यौमिल क़ियामा, इस सोच के आने पे अल्लाह ने उसे ज़मीन में धंसा दिया, फहुवा यतजलजलु इला यौमिल क़ियामा, क़यामत तक वो ऐसे ही धनसता रहेगा। यह है इंसान में जब बड़ी सोच आती है, अल्लाह करीम इस अंजाम से हमें महफूज फरमाए। एक आधी बात और सुन लीजिए, बाकी बातें इंशाल्लाह फिर करेंगे। मेरे मोहतरम भाइयों, एक बड़ी अहम बात यह है कि तकब्बुर में इंसान में इसकी सूरत मुख्तलिफ क्या है, उसकी अगली सूरत ये है कि इंसान तकब्बुर में आके अपनी शलवार चादर पैंट टखनों से नीची रखता है। सैयदना अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा बयान करते हैं, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन जर्रा थौबहु खुयला, जिसने तकब्बुर की वजह से अपना कपड़ा नीचे लटकाया, लम यंदुरिल्लाहु लहू इला यौमिल क़ियामा, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी तरफ नजर रहमत से नहीं देखेंगे। और दूसरी हदीस, ला यंजुरुल्लाहु इला मन जर्रा थौबहु खुयला, इन्हीं मानी के साथ अल्फाज मुख्तलिफ हैं कि जो शख्स तकब्बुर की वजह से अपनी शलवार नीचे करता है, अल्लाह ताला उसकी तरफ नजर रहमत से नहीं देखते। हालात ये हैं कि जब हदीस नबवी आ गई है, फिर इंसान ये समझे कि मैं तजम्मुल कर रहा हूँ, तकब्बुर तो नहीं कर रहा, मैं खूबसूरत लग रहा हूँ, मैंने जो शूज़ पहने हैं ना उसमें कपड़ा ऊंचा रखूँ तो अच्छा नहीं लगता। इसका मतलब है आपको अल्लाह के नबी की हदीस अच्छी नहीं लगती, आपको अपना आप अच्छा लग रहा है, जिसका लाजमी नतीजा यही है जो हदीस आपने सुनी। और इसके बारे में सही बुखारी की हदीस है मेरे भाइयों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3665 नंबर हदीस,
फरमाया इन अहद शिक्कई थौबी यस्तरखी इल्ला अन अहद ज़ालिक मिन। सहाबी जब आपने ये बात कही, सहाबी अबू बकर सिद्दीक कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं कपड़ा उन पर करता हूँ, बसा औकात ना ये इंसान ये सर्दियों में वो नीचे से टाइट्स पहने होते हैं वो ऊपर करता है वो दोबारा नीचे हो जाता है, या किसी का जिस्म इतना दुबला पतला है कि वो ऊपर करता है वो फिर नीचे हो जाता है, वो कोशिश करता है जिस तरह अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं तो करता हूँ। फरमाया कि अगर आप कोशिश जारी रखते हैं तो आप उन लोगों में से नहीं हैं, लिहाजा इसका मेरे भाइयों एहतमाम कीजिए। और सही बुखारी की 5790 नंबर जो हदीस है, सालिम बिन अब्दुल्ला अपने बाप से रिवायत करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया बैनमा रजुलुन यजुरु इज़ारहु, एक आदमी जा रहा है उसका कपड़ा इतना नीचे लटक रहा है वो नीचे घिसट रहा है, नीचे जा रहा है कपड़ा नीचे लटक रहा है। फरमाया इज़ खुसिफा बिही, सही बुखारी की हदीस है, अल्लाह ने उसको भी धंसा दिया। फहुवा यतजल्लु फिल अर्दि इला यौमिल क़ियामा, क़ियामत तक वो ऐसे ही ज़मीन में धनसता रहेगा। मेरे मोहतरम भाइयों, अल्लाह करीम इस बुरे अंजाम से हमें महफूज फरमाए। जितनी बातें हमने सुनी हैं अल्लाह करीम हम सबको इन किताब व सुन्नत की बातों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी का आमिल बनाए, अमल करने वाला बना दे। व आखिर दावना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।